Sushagatam. Welcome to our channel Bulletin Board. A very good morning to all the viewers. अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम् अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम्। कौन कहता है कौन कहता है कौन कहता है भगवान आते नहीं। कौन कहता है भगवान आते नहीं। तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं। तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं। तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं। अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम्। कौन कहता है भगवान खाते नहीं। कौन कहता है भगवान खाते नहीं। वीर शबरी के जैसे खिलाते नहीं। वीर शबरी के जैसे खिलाते नहीं। वीर शबरी के जैसे खिलाते नहीं। अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम्। कृष्ण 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 कृष्ण। कौन कहता है भगवान सोते नहीं। कौन कहता है भगवान सोते नहीं। माँ यशोदा के जैसे सुलाते नहीं। माँ यशोदा के जैसे सुलाते नहीं। माँ यशोदा के जैसे सुलाते नहीं। अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम्। कौन कहता है भगवान नाचते नहीं। कौन कहता है भगवान नाचते नहीं। गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं। गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं। गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं। अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम्। रामनारायणं जानकीवल्लभम्। राम नारायणं जानकीवल्लभम्। Heavy rain alert in Himachal from August 21 to 24. The Meteorological Office here has issued an orange alert for heavy to very heavy rain in Himachal Pradesh from August 22 to 24 and yellow alert for heavy rain on August 21, even as the monsoon remains subdued in the state. Isolated parts of the state witnessed light rain on Sunday, it said. The Met also warned of a moderate risk of flash floods
in catchment areas of Chamba and Mandi districts and predicted a wet spell till August 26. Heavy rain can result in landslides, flash floods, and increased water levels in rivers and drains, besides causing damage to standing crops, fruit plants, and young seedlings, the weather office said. That's all for today. Thank you and enjoy your day. If you like our channel, please don't forget to like, share and subscribe. মঙ্গলময় হোক আপনার দিনটি। শুভ সকাল। নমস্কার।